Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Very good day to all of you. I hope you're all doing well. In today's lecture, we will continue with Jinnah's vision of Pakistan that we had started in the previous lecture, and hopefully we'll be able to complete it today. So those who haven't seen or heard the last lecture should first go there and attend that lecture, and after that come to this one. We are on the second page today, and first we'll go to the question section. There are some important things that I wish you to understand. So we were done with the first two questions in the beginning of today's reading. We'll deal with these two questions. What did he say about the first function of the assembly, and what did he say about the second function of the assembly? Now these questions are connected to the last question, which was what two functions of the Constituent Assembly did Ahmed Jinnah refer to in the beginning of his speech? So you remember what were the two functions? Pause this video and remember Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah had assigned two main functions for the Constituent Assembly of Pakistan. Are you back? Yes, Qaid Azam had assigned two main functions. The first one was framing of the future constitution of Pakistan, and the second one was to act as the federal legislature of Pakistan. Now, we were here dealing with our first function in this assembly. I cannot make any well-considered pronouncement at this moment, but I shall say a few things as they occur to me. Now the first function, framing of the future constitution of the country. Now this is, the Qaid has said that this was an onerous task, a very responsible task, and it had to be done diligently. So dealing with our first function in this assembly, I cannot make any well-considered pronouncement. Well-considered means well thought out. Pronouncement means making an announcement about it. So because it's a very complex process, framing of the constitution, so the Qaid said that it's up to the people to frame their future constitution, but I'll just give a few guidelines for this process. But I shall say a few things as they occur to me. So some ideas that are in my mind, I'll share those ideas with you guys. So the first and the foremost thing that I would like to emphasize. Emphasize means to stress something. Kisi baat pe zor dena. Remember that you are now a sovereign legislative body. Sovereign means independent, and legislative related to the law, legal body. So as we had discussed, various organizations in a state have various functions. So the Legislative Assembly's function is to make the laws, to create the laws for the country. The country will run according to these laws. So now the Qaid is emphasizing this point that you are now a sovereign legislative body. Aksar ye hota hai ke jo qaume gulami mein kuch arsa guzar deti hain to unke atwar, unke taur tareeqe gulamana hi rehte hain, beshak aap unko azad hi kyun na karte hain. For example, aap किसी घोड़े को अगर उम्र भर बांध के रखा हुआ है, अगर किसी दिन आप उसको खोल देंगे तो उसको समझ नहीं आएगा कि मैं अपनी आज़ादी के साथ क्या करूं. तो कायदे आज़म अब इस बात पे जोर दे रहे हैं कि अब आप आज़ाद हैं. पहले आप एक दूसरे मुल्क के, एक दूसरे कौम के ग़ुलाम थे, अब आप ग़ुलाम नहीं हैं, अब आप खुद मुख्तार हैं. सोवराइन मीन्स खुद मुख्तार, अपनी मर्जी के मालिक होना. तो अब आप ताज बरतानिया के ग़ुलाम नहीं हैं, अब आप खुद मुख्तार हैं. एंड यू हैव गॉट ऑल द पावर्स. अब जो पावर्स पहले बरतानिया की पार्लियामेंट या बादशाह के पास या ईस्ट इंडिया कंपनी के पास थे, वो पावर्स अब दोबारा आपको मिल चुके हैं. तो यहाँ पे आपको, आपके साथ अंग्रेजी का एक मुहावरा शेयर कर दूं कि पावर इज़ द ग्रेटेस्ट टेस्ट ऑफ कैरेक्टर. ये एक वाइज सेइंग है कि किसी भी इंसान को या किसी भी कौम को जब आपने उसके कैरेक्टर को आजमाना हो तो आप उसको पावर दे के चेक कर लें. अमूमन वो लोग भी जो आम जिंदगी में बहुत रहमदिल, बहुत अच्छे होते हैं तौर अतवार के हिसाब से,
जब उनको पावर मिल जाती है तो उनके तौर तरीके बदल जाते हैं, वो ऐसे डिसीजंस करते हैं जो बिल्कुल भी आप उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते हैं। तो एक तरफ तो ये कि आपने गुलामाना तर्ज में ज़िंदगी नहीं गुजारनी या कानून नहीं बनाना, दूसरा ये कि आप अपने पावर्स को अब्यूज़ ना करें। सो दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट थिंग दैट द कायद इज़ एम्फसाइजिंग है। सो कायद आज़म कह रहे हैं कि तमाम पावर्स अब आपके हाथ में हैं, आपने रिस्ट्रेंट भी शो करनी है, आपने अपने आप को कंट्रोल भी रखना है, लेकिन आपने गुलामाना तर्ज ज़िंदगी भी दोबारा से नहीं अपनानी। इट देयर फॉर प्लेसेज ऑन यू द ग्रेवेस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी एज टू हाउ यू शुड टेक योर डिसीजंस। तो इसलिए अब ये बहुत ज़रूरी है कि आप फैसला करने से पहले, कोई भी फैसला एक कौम के तौर पर जब आप करेंगे तो उससे पहले आप बहुत सोच समझ लें, क्योंकि आपके ऊपर बहुत ग्रेव मीन्स बहुत सीरियस किस्म की जिम्मेदारी अब आएगी। द फर्स्ट ऑब्जर्वेशन दैट आई वुड लाइक टू मेक इज़ दिस। तो पहली चीज़ जो मैं महसूस करता हूँ वो ये है, यू विल नो डाउट एग्री विद मी, आप बेशक इसमें आप मुझसे इत्तेफाक करेंगे, दैट द फर्स्ट ड्यूटी ऑफ अ गवर्नमेंट इज़ टू मेंटेन द लॉ एंड ऑर्डर। तो पहली चीज़ जो किसी भी हुकूमत की जिम्मेदारी होती है, हुकूमतें बनती ही इसीलिए हैं कि वो मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल मेंटेन बरकरार रखना, लॉ एंड ऑर्डर, और लॉ एंड ऑर्डर का मतलब अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखना। सो दैट द लाइफ, तो अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने से क्या होगा, जिंदगियां, लाइफ, प्रॉपर्टी, माल असबाब या जायदाद एंड रिलीजियस बिलीव्स और मजहबी अकायद, सब्जेक्ट्स यहाँ पे रियाया के तौर पे आवाम के लिए यूज़ हुआ लफ्ज, आर फुली प्रोटेक्टेड बाय द स्टेट। तो हुकूमत की सबसे पहली जिम्मेदारी क्या है, मुल्क में अमन व अमान कायम रखना कि कोई किसी को तकलीफ ना दे, कोई खिलाफ कानून कोई काम ना करे, मुल्क में अमन हो ताकि लोगों की जिंदगियां, उनके जान व माल और उनके मजहबी अकायद पूरी तरह से प्रोटेक्ट हों, पूरी तरह से महफूज हों, और ये स्टेट की या ममलिकत की जिम्मेदारी होगी। अब दिस इज़ द फर्स्ट क्वेश्चन, पहली जो जिम्मेदारी है उसको फर्दर कायदे यहाँ पे एक्सपेंड किया है, उसको एक्सप्लेन किया है। तो पहली चीज़ जो वो कहना चाह रहे हैं वो ये है कि तमाम लोगों की जान माल और इज़्ज़त आबरू और जो मजहबी अकायद हैं उनको महफूज बनाना होगा, ये लेजिस्लेटिव असम्बली की सबसे फर्स्ट पहली जिम्मेदारी है। अब दूसरी चीज़ पे आते हैं इस पे, रिमेंबर द नेक्स्ट क्वेश्चन वाज अबाउट इट, क्वेश्चन नंबर 4, द सेकंड थिंग दैट अकर्स टू मी इज दिस, वन ऑफ द बिगेस्ट कर्सेस फ्रॉम व्हिच इंडिया इज सफरिंग। कर्स कहते हैं लानत को, कोई बुराई जिसमें कोई कौम या कोई शख्स मुब्तला हो। द सेकंड थिंग दैट अकर्स टू मी इज दिस, दूसरी चीज़ जो मुझे जो मैं महसूस करता हूँ वो ये है, वन ऑफ द बिगेस्ट कर्सेस फ्रॉम व्हिच इंडिया इज सफरिंग। और इस ये जो जिस लानत की मैं बात करने जा रहा हूँ, पूरा इंडिया, इंडिया से मुराद इंडिया बड़े सगीर हिंदुस्तान भी और पाकिस्तान भी, इस मसले से दो चार हैं, इससे मुतासिर हो रहे हैं। आई डो नॉट से दैट अदर कंट्रीज आर फ्री फ्राम इट, मैं ये नहीं कहता कि दुनिया के दूसरे ममालिक इससे बिल्कुल भी आज़ाद हैं या इससे बिल्कुल पाक हैं, बट आई थिंक आर कंडीशन इज़ मच वर्स। लेकिन मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि हमारे हालात दूसरे मुल्कों के मुकाबले में इस सिलसिले में बहुत ही ख़राब हैं, बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। और वो चीज़ क्या है, वो लानत क्या है जिससे हम सबसे ज़्यादा मुतासर हैं, वो है ब्राइबरी और करप्शन। ब्राइबरी रिश्वत देने को कहते हैं और करप्शन बदनवानी, पैसों का गबन करना, किसी दूसरे बंदे का हक मारना या सरकार के या दूसरे मामलात से अपने ज़ाती तौर पर फ़ायदा उठाना, इसको करप्शन कहा जाता है, पावर का गलत इस्तेमाल करना। तो ये लानत है जिससे हम सबसे ज़्यादा मुतासिर हैं, यानी हम हमारी कौम के अंदर या हम एज अ नेशन हम रिश्वत लेते देते हैं और हम करप्शन में मुलव्वस हैं। दैट really is a poison. अब कायदेआज़म bribery और corruption को एक दूसरी चीज़ से तशबीह दे रहे हैं, और वो क्या है, poison। जैसे किसी भी इंसान के जिस्म में अगर जहर दाखिल हो, कोई ऐसी चीज़ दाखिल हो जो जहर जो आपके सिस्टम्स के लिए ठीक नहीं है, तो आपके सिस्टम्स ब्रेक डाउन होना शुरू हो जाते हैं, आपके जिस्म में तोड़ फोड़ शुरू हो जाती है, आपके जो इस्टेब्लिश सिस्टम
आपके निज़ाम हाजमा से लेके आपके नर्वस सिस्टम, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम, हर चीज़ मुतासिर होती है। इसी तरह से किसी भी मुल्क में जब ये चीज़ हो जाए तो ये उस मुल्क के लिए, ब्राइबरी और करप्शन जब किसी मुल्क में शुरू हो जाए तो ये उस मुल्क की मौत का आगाज़ होता है, क्योंकि पॉइजन है ये जहर है। वी मस्ट पुट दैट डाउन विद एन आयरन हैंड। तो हमें इस चीज़ से बहुत सख्ती से निपटना होगा, आहनी हाथों से निपटना होगा, यानी इसको बहुत स्ट्रॉन्गली हमें क्रश करना होगा। एंड आई होप दैट यू विल टेक एडिक्वेट मेजर्स एज सून एज इट्स पॉसिबल फॉर दिस असेंबली टू डू सो। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो ही आपके लिए मुमकिन होगा आप ऐसे कवानीन बनाएंगे, आप ऐसे इदारे बनाएंगे जो इस मसले से आहनी हाथों से निपटेंगे और मुनासिब तरीके से इसका सदबाब या इसकी रोकथाम करेंगे। एडिक्वेट मीन्स मुनासिब मेजर्स, इकदाम उठाना। तो जो ही आपके लिए पॉसिबल हो, आपके लिए मुमकिन हो, आप फौरन इस चीज़ पे काम शुरू कर दें कि आपने करप्शन को और ब्राइबरी को इस मुल्क से कैसे ख़त्म करना है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स, आजकल जो पॉलिटिक्स हमारे मुल्क में चल रही है उसमें भी देखें कि ब्राइबरी और करप्शन एक मेन इशू है। यानी 70 साल हमें हो गए, कायद अजम ने हमें ये टास्क दिया हुआ था 73 साल पहले, लेकिन हम इस मसले पे अभी तक काबू नहीं पा सके। हमारे मुल्क में ये चीज़ आज भी उसी तरह से आम है जैसे कायद अजम के ज़माने में थी। नाउ दिस वॉज द फोर्थ क्वेश्चन। द नेक्स्ट थिंग दैट स्ट्राइक्स मी इज दिस, हियर अगेन इट्स अ लेगेसी विच हैज़ बीन पास्ड ऑन टू अस। अब तीसरी चीज़ जो कायद अजम जिस पे बात करना चाहेंगे वो क्या है, वो एक ऐसी लेगेसी है। लेगेसी मीन्स ऐसी चीज़ जो विरासत में हमें मिली है अपनी आबाओ अजदाद की तरफ से। और द नेक्स्ट थिंग दैट स्ट्राइक्स मी, और ये चीज़ मुझे इस पे मैं बात करना चाहूँगा, ये मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। अलॉन्ग विद मैनी अदर थिंग्स गुड एंड बैड, हमारे आबाओ अजदाद की तरफ से बहुत सारी चीज़ें हमें मिलती हैं, उनमें से कुछ चीज़ें अच्छी होती हैं, कुछ चीज़ें बुरी होती हैं। अच्छी चीज़ों को हमें फॉलो करना होता है, उनको अडॉप्ट करना चाहिए, और बुरी चीज़ों को जो हमारे अब बेशक वो हमारे आबाओ अजदाद की तरफ से हमें मिले हों, हमने उनको ख़त्म करना है, हमने उनको कंटिन्यू नहीं करना। तो हम उन चीज़ों को परखना होगा, हमें देखना होगा दोबारा से। अगेन हेयर अगेन इट्स अ लेगेसी विच हैज़ बीन पास्ड ऑन टू अस, ये एक बुरी चीज़ है जो हमें हमारे आबाओ अजदाद की तरफ से विरसे में मिली है, बहुत सारी दूसरी अच्छी बुरी चीज़ों की तरह। हैज़ अराइव दिस ग्रेट ईवल, ये एक बहुत बड़ी बदी है। ईवल बदी को कहते हैं, और वो ईवल क्या है, द ईवल ऑफ नेपोटिज्म एंड जॉबरी। नेपोटिज्म अपने रिश्तेदारों को नवाजना, अपने दोस्तों को हुकूमत के मामलात में हुकूमत के ख़जाने से गैर कानूनी तरीके से नवाजना या उनको फेवर देना जॉब्स में या पैसों के हवाले से, और जॉबरी का भी तकरीबन मतलब यही होता है। अकरबा परवरी उर्दू में इसके लिए एक लफ्ज़ है, जिसमें आप देखते हैं कि जो भी बंदा हुकूमत में आता है वो कोशिश करता है कि अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को किसी न किसी तरह हुकूमत के मामलात से गैर कानूनी तरीके से फ़ायदा पहुंचाएं। हालांकि कानून में ये है कि आपने सबको इक्वली ट्रीट करना है और हलाल और हराम का फ़र्क मद्देनज़र रखना है, लेकिन ये चीज़ हमें विरसे में मिली कि हम अपने कानून को सामने नहीं रखते, मुल्क के कानून या उसूलों को सामने नहीं रखते, बल्कि हम उनको नज़रअंदाज करके अपने करीबी रिश्तेदारों को, भाई को, चाचा को, भाइयों, दूसरे जो आपके कज़न्स हैं उनको नवाजते हैं। जो भी हुकूमत में आता है, जो जिसको भी थोड़ी सी पावर या थोड़ी सी अथॉरिटी मिलती है, वो गैर कानूनी तरीके से ये काम शुरू कर देता है। तो ये एक लानत है, ये एक बहुत बड़ी बदी है जो हमारे आबाओ अजदाद की तरफ से हमें मिली है, हमने इसको ख़त्म करना है। I want to make it quite clear that I shall never tolerate any kind of jobbery, nepotism or any influence directly or indirectly brought to bear upon me. अब कायद अजम ये बात सब पे क्लियर कर रहे हैं, जो हुकूमत के वज़रा हैं, जो हुकूमत के आला अहदों पे ब्यूरोक्रेट्स हैं और दूसरे जो मुलाजमीन हैं, सब पे ये बात क्लियर कर रहे हैं कि आई विल नेवर टॉलरेट एनी काइंड ऑफ जॉबरी। मेरे इल्म में जब भी आएगा मैं किसी के हवाले से ये बात बर्दाश्त नहीं करूँगा। ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी कायद अजम ने यहाँ पे बताई है। टॉलरेट करना, बर्दाश्त करना, मैं हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूँगा अकरबा परवरी को, नेपोटिज्म को और एनी इन्फ्लुएंस, कोई किसी भी तरह से
directly या indirectly सिफारिश लेके मेरे पास आएगा तो मैं इसको हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूँगा. Whenever I find that such a practice is in vogue, मुझे जहाँ पे भी पता चलेगा कि इस तरह का कोई काम हो रहा है या चल रहा है और is continuing anywhere या कहीं पे जारी है, low और high, चाहे वो निचले सतह पे हो या आला सतह पे हो हुकूमती मामलात पे, I shall certainly not countenance with it. मैं हरगिज़ इसे बर्दाश्त नहीं करूँगा. Now, ये उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा और आजकल के हालात के हवाले से इसकी रेलेवेंस भी आपको पता चली होगी. तो आप जब फ्यूचर में ऐसे पोजीशंस पे होंगे तो आपने इन चीज़ों का ख्याल रखना है कि किसी भी तरह आपने अपने रिश्तेदारों को, अजीज़ों को गैर कानूनी तरीके से नवाजना नहीं है. जो हुकूमत के कवानीन हैं, जो उसूल हैं, जो मेरिट है, उसको मद्देनज़र रखते हुए सबको बराबर ट्रीट करना होगा. I know there are people who do not quite agree with this division of India and the partition of Punjab and Bengal. Now this is another question that will come in later. Ab India ki taqseem koi aasan masla nahi tha. Jab aap kisi mulk ko taqseem karte hain to bahut sare log nuksan mein jate hain, bahut sare log fayde mein jate hain. To humne padha hai history mein ki bahut sare logon ko India mein, bahut sare musalmanon ko apne maal jayadat sab kuch chhod ke Pakistan aana pada, hijrat karni padi. और इसी तरह से बहुत सारे हिंदू जो पाकिस्तान या विजय और इलाके पाकिस्तान में आबाद थे, यहाँ से हिजरत करके उनको इंडिया जाना पड़ा. तो इस पार्टीशन से बहुत सारे लोग इत्तेफाक नहीं करते थे. बहुत सारे लोग कहते थे कि ये पर जो इंडिया की तकसीम हुई है ये ठीक नहीं हुआ. सो कायदे आज़म यहाँ पर उन लोगों की बात करें कि आई नो देर आर पीपल हु डू नॉट क्वाइट एग्री विद द डिविजन ऑफ इंडिया. तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इंडिया की तकसीम से खुश नहीं हैं. And the partition of Punjab and Bengal, और दो सूबे, खासकर पंजाब को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, ईस्ट पंजाब और वेस्ट पंजाब. वेस्ट पंजाब पाकिस्तान को मिला, ईस्ट पंजाब इंडिया को मिला. और इसी तरह से बंगाल को भी दो हिस्सों में तकसीम किया गया, जो हिंदू अक्सरियती इलाके थे और मुसलमान अक्सरियती इलाके थे. तो यहाँ पर जब इन सूबों को तकसीम किया गया तो ज़ाहिर है बहुत सारे लोगों को नुकसान हुआ है. तो कायदे आज़म कहते हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो इस बात से इत्तेफाक नहीं करते हैं. Much has been said against it. बहुत सारे लोगों ने इसके बारे में बहुत सारी बातें की हैं, इसके खिलाफ बात की है. But now that it has been accepted, अब लेकिन अब जबकि इस बात को मान लिया गया है कि तकसीम होनी चाहिए, एज ए उसूल के तौर पे सारे बरसगीर ने, उसूली तौर पे लीडर्स ने, मजमूई तौर पे शायद कुछ ने इत्तेफाक ना किया हो, लेकिन अक्सरियत लोगों की उसने इस तकसीम के फॉर्मूले को एक्सेप्ट कर लिया है. It is the duty of every one of us to loyally abide by it. तो अब में से अब हर एक की ये जिम्मेदारी है कि वो loyally, वफादारी के साथ, इस प्लान के साथ चलें और इसको accept करें, इसको मंजूर करें. And act honorably according to the agreement which is now final and binding on all. तो अब सबका ये फ़र्ज बनता है कि बेशक वो इससे इतफाक़ नहीं करते, अब जबकि फैसला हो गया है तो अब उनको इज्जत के साथ, बाइज्जत तरीके से इस एग्रीमेंट को मानना चाहिए और इसमें जो फैसले हुए हैं उन पे मनवान अमल करना चाहिए, क्योंकि अब ये फाइनल है और ये सब पे इसको मानना लाजिम है. ये बाइंडिंग है. बाइंडिंग का मतलब ये सब पे लागू होता है. बट यू मस्ट रिमेंबर एज आई हैव सेड, लेकिन आपको ये बात याद रखनी चाहिए जैसा कि मैंने कहा है, दैट दिस माइटी रेवोल्यूशन हैज़ टेकन प्लेस. This mighty revolution that has taken place is unprecedented. अब कायदे आज़म ने पहले भी ये बात दोहराई थी कि ये जो इनकलाब बरसगीर में आया है इसकी कहीं नज़ीर नहीं मिलती, ये बेमिसाल है, ये एक अनहोना वाकया है. One can quite understand the feeling that exists between the two communities wherever one community is in majority and the other is in minority. अब मैंने आपको कहा था कि असल जो किरदार टेस्ट करता है इंसान का वो पावर है. जब इंसान को पावर मिलती है तो बहुत सारे पुरअमन लोग भी वायलेंट हो जाते हैं. वो अपनी पावर अपने से कमतर लोगों पे, जो इनके पास पावर नहीं है, उन पे एक्सरसाइज करते हैं, उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं. तो अब बरसगीर में कायद को ये पता था कि शायद इख्तलाफात इतने ज़्यादा हैं कि फसादात फूट पड़े, और जो बाद में हुआ और जिसमें लाखों लोग मारे गए, हिंदू भी और मुसलमान भी, हिंदुओं ने मुसलमानों को मारा और मुसलमानों ने हिंदुओं को मारा,
one can quite understand the feeling that exists between the two communities. So, जो हिंदू और मुसलमान हैं उनके बीच में अभी जो इख्तलाफात हैं मैं उनको समझ सकता हूँ और मैं ये भी समझ सकता हूँ जहाँ पे एक कम्युनिटी है मुसलमान जहाँ पे ज़्यादा हैं वो अपनी पावर अपने से कमतर जो कमज़ोर तबका है हिंदू है उन पे एक्सरसाइज करेंगे और जहाँ पे हिंदू मजबूत हैं वो कमज़ोर मुसलमानों पे अपने पावर को एक्सरसाइज करेंगे. अक्सरियत और अकलियत का ये एक नेगेटिव चीज़ होगी. But the question is whether it was possible or predictable or practicable to act otherwise than what has been done. तो अब कायदे आज़म ये सवाल करते हैं कि तकसीम के हवाले से जो लोग मुखालिफत करते हैं तो मैं ये सवाल उनसे करूँगा कि आया इसके अलावा कोई और चारा था हमारे पास, कोई और सोलूशन बरसग़ीर के मसले का था? और जाहिर सी बात है कि इसका सलूशन और कोई नहीं था, यही तकसीम ही. बेशक ये पेनफुल प्रोसेस था लेकिन यही वाहिद हल था. अ डिविजन हैज़ टू टेक प्लेस. अब तकसीम ने होना है. बेशक इसमें बहुत सारी तकालीफ होंगी, बहुत सारे लोगों को नुकसान होगा, लेकिन ये एक तकलीफदा अमल है जिससे हमने गुजरना है. ऑन बोथ साइड्स, अब बॉर्डर के इस साइड पर भी और उस साइड पर भी, इन हिंदुस्तान एंड पाकिस्तान, there are sections of people who may not agree with it. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इससे इत्तेफाक नहीं करेंगे, who may not like it, जो इसको पसंद नहीं करेंगे. But in my judgment, there was no other solution, and I am sure that future history will record its verdict in favor of it. But in my judgment, लेकिन मेरे अंदाजे में, there was no other solution. इसके अलावा कोई दूसरा हल नहीं था. And I'm sure the future history will record its verdict. और मुझे यकीन है कि तारीख लिखने वाले फ्यूचर में, आज से 100 साल बाद, आज से 70 साल बाद, जैसे कि आज हम उसके बाद हैं, history will record its verdict in favor of it. तारीख जब फैसला देगी तो वो हमेशा इसके हक में फैसला देगी कि तकसीम एक सही फैसला था. अभी रिसेंटली इंडिया में जो फसादात बीजेपी की हुकूमत आई है उसने मुसलमानों के साथ जो ट्रीटमेंट स्टार्ट किए, उसके बाद बहुत सारे ऐसे लोग जो तकसीम के ख़िलाफ़ थे वो ये बात, इंडिया के जो मुसलमान हैं वो ये बात मानने पे मजबूर हुए हैं कि कायद आज़म बिल्कुल ठीक थे तकसीम के फैसले में. एंड वट इज़ मोर, इट विल बी प्रूव्ड बाई एक्चुअल एक्सपीरियंस एज वी गो ऑन, दैट इट वॉज द ओनली सोल्यूशन ऑफ इंडियाज कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम. और इससे बढ़ कर ये कि एंड वट्स मोर, इट विल बी प्रूव्ड, ये बात साबित हो जाएगी मुस्तकबिल में बाई एक्चुअल एक्सपीरियंस. जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी जो हाल ही में इंडिया में हालात हैं 2020 में, कश्मीर में उन्होंने जो लॉकडाउन किया है, कश्मीरी मुसलमानों पे जो मजालिम कर रहे हैं, कि एक्सपीरियंस बताएगा. कायद आज़म बहुत दूरस लीडर थे तो उनको पता था कि क्या मसाइल फ्यूचर में आएंगे. तो वो ये कह रहे हैं कि एज़ वी गो ऑन, जैसे कि हम आगे बढ़ेंगे, इट वॉज दी, लोग ये बात मानेंगे कि इंडिया के दस्तूरी मसाइल का ये वाहिद हल था कि इंडिया को दो हिस्सों में, पाकिस्तान और हिंदुस्तान में तकसीम किया जाए. एनी आइडिया ऑफ यूनाइटेड इंडिया कुड नेवर हैव वर्क्ड इन माय जजमेंट. तो जो लोग कहते हैं कि इंडिया को मुत्तहिद रहना चाहिए था, तकसीम नहीं होनी चाहिए थी, मैं ये बात यकीन से कह सकता हूँ कि ये सोल्यूशन नहीं था हिंदुस्तान के मसाइल का. हिंदुस्तान में खून गारत गरी शायद इससे ज़्यादा होती अगर तकसीम ना हुई होती. एनी आइडिया ऑफ यूनाइटेड इंडिया कुड नेवर हैव वर्क्ड एंड इन माय जजमेंट इट वुड हैव लेड टू टेरिफिक डिज़ास्टर. तो यूनाइटेड इंडिया का ख्वाब कभी भी पुरअमन तरीके से मुकम्मल नहीं हो सकता था. और मेरे ये ख्याल है कि अगर तकसीम ना हुई होती तो इसकी वजह से बहुत बड़ी तबाही हिंदुस्तान में या बरसग़ीर में आ जाती. डिज़ास्टर या तबाही, टेरिफिक बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक. मे बी दैट व्यू इज़ करेक्ट. अब कायद आज़म क्योंकि एक बहुत बड़े लीडर हैं, अब वो दूसरों की बात को भी मानने के लिए तैयार हैं. मे बी दैट व्यू इज़ करेक्ट, शायद दूसरों जो बात करते हैं वो भी ठीक हो. मे बी इट इज़ नॉट, शायद ये ठीक ना हो. That remains to be seen. ये वक्त ही बताएगा. हम इंसान तो अपनी तरफ से कोशिश ही कर सकती हैं, कर सकते हैं, हम अंदाजे ही कर सकते हैं. असल में जो होगा वो फ्यूचर ही बताएगा. तो जो तारीख है उसने कायद आज़म को बिल्कुल सही साबित किया है इस मामले में.
और कायद अजम तारीख के सामने सुरखरू हैं। All the same, in this division, it was impossible to avoid the question of minorities being in one dominion or the other. तो अब कायद अजम इस मसले का हल बता रहे हैं कि इस मसले को अब तकसीम तो हम हो गए हैं, अब माइनॉरिटीज़ का एक बहुत बड़ा इशू आएगा फ्यूचर में, जो अकलियतें हैं जैसे इंडिया में मुसलमान अकलियत में हैं और पाकिस्तान में हिंदू और दूसरे मजाहब के लोग अकलियत में हैं, तो ये मसला आएगा डोमिनियन रियासत का या ममलिकत को कहते हैं। नाउ दैट वाज अनअवॉइडेबल, हम इस मसले से को फेस किए बगैर नहीं रह सकते, हम इसको अवॉइड किसी भी तरह से नहीं कर सकते थे। देर इज़ नो अदर सोल्यूशन, इसके अलावा कोई दूसरा हल नहीं है। नाउ वट शल वी डू, तो अब ये मसला हमारे सामने है माइनॉरिटीज़ का कि हम अपने अकलियतों के साथ क्या सलूक करें, तो हमें क्या करना चाहिए। अब कायद अजम ये एक रेटरिकल सवाल उठा रहे हैं और ख़ुद ही इसका भी जवाब भी देंगे। नाउ इफ़ यू वॉन्ट टू मेक दिस ग्रेट स्टेट ऑफ पाकिस्तान हैप्पी एंड प्रॉस्परस, अब कायद अजम कह रहे हैं कि हम जो मुल्क हमने बनाया है पाकिस्तान मुसलमानों के लिए बनाया है बेशक, लेकिन अगर हम इस मुल्क को आज़ाद खुद मुख्तार खुशहाल देखना चाहते हैं, वी वॉन्ट टू मेक दिस ग्रेट स्टेट ऑफ पाकिस्तान, ये जो अजीम रियासत हमने हासिल की है, अगर हम इसके लोगों को खुशहाल और खुश देखना चाहते हैं, वी शुड होली एंड सोली कंसनट्रेट ऑन द वेल बींग ऑफ द पीपल, तो हुकूमत का ये काम होना चाहिए या हम सब का ये काम होना चाहिए कि हमें अपनी फोकस अब किस चीज़ पे लगानी चाहिए, कंसंट्रेट आवर एफर्ट्स ऑन वेल बींग, लोगों की भलाई पे, इस मुल्क के जो आवाम है जो गुरबत में पिस रहे हैं, हमें उनकी भलाई का सोचना चाहिए और हम अपनी तमाम तर तवज्जो इसी बात पे मरकूज करनी चाहिए। एंड स्पेशली ऑफ द मासेस एंड द पुअर, और ख़ास कर गरीब लोगों के और जो आम आवाम है उनके हवाले से हमें सोचना चाहिए। इफ़ यू विल वर्क इन कोऑपरेशन, तो इसमें हिंदू भी हैं इसमें मुसलमान भी हैं, गुरबत हिंदुओं को भी इसी तरह से मुतासिर करती है जिस तरह मुसलमानों को करती है, तो अब हमें मिल के हिंदुओं और मुसलमानों ने मिल के अब किस चीज़ के खिलाफ लड़ना है, गुरबत के खिलाफ लड़ना है। इफ़ यू विल वर्क इन कोऑपरेशन, अगर आप एक दूसरे के साथ ताउन करेंगे और काम करेंगे, फॉर गेटिंग द पास्ट, माजी को भूलेंगे भूल जाएंगे, जैसे इंसानों में होता है आपके और दोस्तों के बीच में होता है या बहन भाइयों के बीच में होता है कि कभी कभार इख्तलाफात होते हैं, आपका लड़ाई झगड़ा हो जाता है, लेकिन उसका ये मतलब नहीं होता कि आपने उम्र भर उनसे लड़ाई झगड़ा ही करना है, आप फिर मामलात को सुलझा लेते हैं, फिर एक दूसरे के साथ निभाह कर लेते हैं और ज़िंदगी को आगे बढ़ाते हैं। तो कायद अजम अब ये सोल्यूशन दे रहे हैं हिंदुओं को भी और मुसलमानों को भी कि तकसीम के बाद अब हमने एक दूसरे से लड़ना नहीं है, और ये बात मुल्कों के हवाले से भी बिल्कुल ठीक है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान को अब हमेशा एक दूसरे से लड़ते ही नहीं रहना, बल्कि अपने लोगों की भलाई का सोचना है, अपने आवाम की खुशहाली का सोचना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली तकसीम के बाद हम इंडिया को अपना अजली दुश्मन समझते हैं और इंडिया हमें अपना दुश्मन समझता है, और इसी वजह से हम अपने आवाम की खुशहाली पे कंसंट्रेट नहीं कर पाए हैं, हम उनको वो तवज्जो नहीं दे पाए जो हमें देनी चाहिए थी, वरना हिंदुस्तान और पाकिस्तान को ताउन करना चाहिए था आपस में और गुरबत के खिलाफ मिलकर लड़ना चाहिए था। सो इफ़ यू विल वर्क इन कोऑपरेशन, अगर आप ताउन करेंगे और मेहनत करेंगे, फॉर गेटिंग द पास्ट, और माजी को भूल जाएंगे, बरिंग द हैचेट, ये एक मुहावरा है इंग्लिश में जिसका मतलब होता है कि आप अपनी दुश्मनियों को दफन कर देंगे, यू आर बाउंड टू सक्सीड, तो आप यकीनन कामयाब होंगे, लाजमी है कि आप कामयाब हों। इफ़ यू चेंज योर पास्ट, अगर आप अपने माजी को बदल लें, एंड वर्क टुगेदर इन अ स्पिरिट दैट एवरी वन ऑफ यू, अगर आप माजी को तब्दील करें यानी माजी की तरह ज़िंदगी ना गुजारें, बल्कि दूसरे के साथ ताउन करें और काम करें, इन अ स्पिरिट, एक ऐसे जज्बे के साथ, दैट एवरी वन ऑफ यू, कि आप में से हर एक, नो मैटर व्हाट कम्युनिटी ही बिलोंग्स, बेशक उसका ताल्लुक किसी भी मज़हब से हो, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, नो मैटर व्हाट रिलेशंस ही हैड विद यू इन द पास्ट, उसका माजी में आपके साथ किसी भी तरह का ताल्लुक रहा हो या मामलात रहे हों, ताल्लुकात आपके माजी में कैसे ही क्यों ना रहे हों, नो मैटर व्हाट हिज कलर, कास्ट और क्रीड, उसके रंग नस्ल या जात क्या।
All right. अब इस मुल्क में बसने वाले जितने भी लोग हैं, बेशक उनका रंग आपसे मुख्तलिफ है, उनका उनकी जात पात आपसे मुख्तलिफ है, उनके मजहबी अकायद आपसे मुख्तलिफ हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हर दूसरा बंदा जो इस मुल्क में रहता है वो पहला, दूसरा और आखिरी, यानी इससे बढ़ के कोई चीज़ नहीं है। वो क्या है? अ सिटीज़न ऑफ दिस स्टेट, वो उस मुल्क का शहरी है, बेशक वो मुसलमान है, हिंदू है, क्रिश्चियन है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। विद इक्वल राइट्स, और इस मुल्क में बसने वाले सब लोगों के बराबर के हकूक हैं, प्रिविलेजेस, उनको सबको एक तरह की मराहत हासिल हैं, एक तरह की ही सब पे ऑब्लिगेशंस हैं। ऑब्लिगेशन मींस फराइज, यानी इस मुल्क में रहने वालों के हकूक भी बराबर हैं और फराइज भी बराबर हैं। देयर विल बी नो एंड टू द प्रोग्रेस यू विल मेक। अगर आप सबको इसी तरह से ट्रीट करेंगे जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया है आपको, सबको बराबर समझेंगे, तो आप बहुत ज़्यादा तरक्की करेंगे। लेकिन अगर आपने तफरीक करना शुरू कर दिया एक दूसरे अपने और दूसरों के बीच में कि उसका मज़हब मुझसे अलग है, उसका फ़िरका मुझसे अलग है, उसकी रंग नस्ल मुझसे अलग है, तो फिर आप तरक्की नहीं करेंगे, आप इसी तरह से रहेंगे। अगर आप सबको बराबर समझेंगे और बराबरी की बुनियाद पर आगे बढ़ेंगे तो आप बेतहाशा तरक्की करेंगे और इस तरक्की को कोई लिमिट्स नहीं होगी। देयर विल बी नो एंड टू द प्रोग्रेस दैट यू विल मेक। ऑल राइट, हाउ मच इज लेफ्ट? मिसिंग सम पेज। ऑल राइट, आई कैन नॉट एम्फसाइज इट टू मच। अब ये जो बात कायद आजम ने फरमाई है इस पे वो कह रहे हैं कि इससे ज़्यादा मैं जोर नहीं दे सकता इस बात पे, यानी जो इस बात को मैंने सबसे ज़्यादा एम्फसाइज किया है और जितना जोर देना चाहिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वी शुड बिगिन टू वर्क इन दैट स्पिरिट। अब हमें इसी जज्बे के साथ काम शुरू कर देना चाहिए। And in the course of time, और जो जो वक्त गुजरेगा, all these angularities of majority and the minority communities, Hindu community and the Muslim community, और वक्त गुजरने के साथ साथ, angularities का मतलब differences, जैसे angles आप पढ़ते हैं तो angles में दो lines एक दूसरे से parallel नहीं होती बल्कि उनके बीच में difference होता है, तो हमारे बीच जो differences होंगी minority और majority की, ये ख़त्म होती जाएंगी वक्त के साथ साथ। The Hindu community and the Muslim community, because even as regards Muslim, you have Pathans, Punjabis, Shias, Sunnis, and so on. क्योंकि अगर हम differences पे focus करना शुरू कर दें तो मुसलमानों के अंदर फिर सारे मुसलमान एक तरह के नहीं हैं। मुसलमानों के अंदर पंजाबीज हैं, पठानस हैं, फिर फिरकों के लिहाज से शिया हैं, सुन्नी हैं, एंड सो ऑन। तो differences अगर आप काटते जाएँ तो भाई भी भाई से मुख्तलिफ है, फिर कोई चीज़ फिर इस तरह से तो हम ज़िंदगी नहीं गुजार सकेंगे पुरामन तरीके से। तो अब हमने क्या करना है? और हिंदुओं के बीच में कायद आज़म बता रहे हैं कि उनके बीच में भी डिफरेंसेस क्या हैं। यू हैव ब्राह्मिन्स, विष्णवाज, खत्रीज एंड बंगालीज, मदारसीज एंड सो ऑन। तो यह कहने का मकसद ये है कि मुसलमानों के बीच में भी बहुत सारे डिफरेंसेस और हिंदुओं के बीच में भी बहुत सारे मजीद फ़िरके हैं। अगर हम डिफरेंसेस की बात करेंगे तो फिर हम अपनी कम्युनिटीज़ के अंदर भी एक नहीं हो सकते। तो वक्त गुजरने के साथ साथ जो हमारे डिफरेंसेस हैं ये वैनिश हो जाएंगे, हम पुरामन तरीके से एक दूसरे के साथ रहना सीख लेंगे। इंडीड इफ़ यू आस्क मी, अगर आप मुझसे पूछें, दिस हैज़ बीन द बिगेस्ट हिंड्रेंस इन द वे ऑफ इंडिया टू अटेन फ्रीडम एंड इंडिपेंडेंस। दरअसल कायद आज़म हिंदुस्तान ने पहले आज़ादी हासिल क्यों नहीं की, इसके पीछे एक वजह बता रहे हैं कि हम क्या हैं, आपस में तकसीम दर तकसीम हैं, और यही वजह है कि इंडिया पहले आज़ादी हासिल नहीं कर सका। क्यों? हिंदू आपस में मुत्तहिद नहीं है, मुसलमान अपने अंदर मुत्तहिद नहीं है, और हिंदू और मुसलमान तो आपस में लड़ते ही रहे हैं, तो इस वजह से इंडिया की आज़ादी में ये चीज़ सबसे बड़ी रुकावट थी। We would have been a free people long ago. अगर ये differences हमारे बीच ना होती, अगर हमने इन पर काबू पा लिया होता तो हम कब के आज़ाद हो चुके होते हैं। No power can hold another nation. कोई भी कौम या कोई भी ताकत किसी दूसरी कौम को अपना ग़ुलाम नहीं बना सकती, और ख़ास कर स्पेशली ए नेशन ऑफ 400 million souls.
और जब ये 1947 में शायद हिंदुस्तान की आबादी 40 करोड़ के लगभग थी, तो जिस मुल्क की आबादी इतनी बड़ी हो उसको तो कोई भी गुलाम नहीं बना सकता। Nobody could have conquered you. कोई भी आपको फतह नहीं कर सकता होता। And even if it had happened, अगर आपको कोई फतह कर भी लेता जंग में, Nobody could have continued its hold on you for any length of time. तो जैसे हिंद अंग्रेज़ों ने 1857 में मुकम्मल तौर पे इंडिया पे कब्ज़ा कर लिया और नेक्स्ट 200 साल तक हुकूमत करते रहे, तो इस तरह से कोई भी आप पे हुकूमत बाहर की कोई भी पावर नहीं कर सकती होती अगर आप आपस में मुत्तहिद होते हैं। Therefore, we must learn a lesson from this. तो इसलिए हमें हिंदुओं को भी और मुसलमानों को इससे एक सबक ये सीखनी चाहिए कि हमें आपस में इत्तेफाक करना चाहिए ताकि बाहर से कोई हमें शिकस्त ना दे सके। अब ये जो लाइन्स हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट लाइन्स हैं कायदे आज़म की स्पीच में। इन तीन लाइन्स को बहुत ज़्यादा कोट किया जाता है। इसमें कायदे आज़म फरमा रहे हैं कि यू आर फ्री, आप आज़ाद हैं। आप किस तरह से आज़ाद हैं? यू आर फ्री टू गो टू योर टेम्पल्स। टेम्पल्स हिंदुओं की इबादत गाह को या मंदिर को कहते हैं। तो आप आज़ाद हैं कि आप अपने मंदिरों में जाएँ। यू आर फ्री टू गो टू योर मॉस्क्स। आप आज़ाद हैं कि अगर आप मुसलमान हैं तो आप अपनी मस्जिदों में जाएं, और टू एनी अदर प्लेस ऑफ वर्शिप इन द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। इस ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान में आप किसी भी मजहब के पैरोकार हों, आप अपने मजहबी अकायद पे मुकम्मल तौर पे अमल कर सकते हैं। आप इस हवाले से मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं। यू मे बिलोंग टू एनी रिलीजन और कास्ट और क्रीड। आपका ताल्लुक किसी भी मजहब ज़ात पात या अकीदे से हो। दैट हैज़ नथिंग टू डू विद द बिजनेस ऑफ द स्टेट। तो यहाँ पे कायदे आज़म स्टेट का काम, हुकूमत का काम ये नहीं है कि वो आपसे आपका मजहब पूछे, बल्कि स्टेट का ये काम है कि इररिस्पेक्टिव ऑफ योर रिलीजन, कास्ट और क्रीड आपको सहूलियात दें, आपको आपके हकूक इंश्योर करें। दिस इज़ द बिजनेस ऑफ द स्टेट, और इस पर कायदे आज़म ने जोर दिया है। सो डियर स्टूडेंट्स, आई होप के आप को लेसन की समझ आ गई होगी और यहाँ पे मीनिंग्स दिए हुए हैं और क्वेश्चन आंसर्स जो एंड पे दिए हुए हैं। डिवीजन ऑफ इंडिया की बात पे कायदे आज़म ने वो जो लोग इख्तलाफ़ कर रहे थे उनके हवाले से क्या कहा, और लेगेसी की बात की कौन सी चीज़ बुरी चीज़ें जो हमें अपने आबा अजदाद से मिली हैं जो हमने ख़त्म करनी है। एंड व्हाट डज ही से अबाउट द माइनॉरिटीज़, जो अकलियतें हैं इंडिया में और पाकिस्तान में उनको कैसे ट्रीट करना चाहिए, उसके हवाले से उन्होंने क्या कहा, और फ्रीडम्स क्या क्या हैं लोगों के पास। जो एंड पे लास्ट तीन लाइंस हमने पढ़ी हैं ये उस हवाले से क्वेश्चन हैं। तो आई होप के आप इनको आंसर अब कर पाएंगे अब जबकि आपको लेसन की समझ आ गई है। सो टिल योर नेक्स्ट लेक्चर, गुड बाय एंड हैव अ गुड डे।